हे फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और यार आज हम एक कमाल की बस एक गन बनाएंगे। कमाल की गन है। अगर आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना। आपको मतलब कुछ भी नहीं चाहिए इस चीज के लिए। सिंपली आपको क्या चाहिए, बस एक चाहिए कार्डबोर्ड और ऐसी कुछ चीजें जो उसमें दिखाई वीडियो में। तो चलो यार बनाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।